अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हकीम अली में। दोस्तों, आज आपके बीच लाइव आने का मकसद सिर्फ यही है क्योंकि हमारे पास एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट जो कि एक कंपनी है वेट एंड ड्राई जिसने ये प्रोडक्ट तैयार किया है। प्यारे दोस्तों, आज हम आपके सामने इस प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाले हैं जिसका नाम है नेचर श्योर माइंड शक्ति। प्यारे दोस्तों, ये जो प्रोडक्ट है ये आपके दिमाग को तेज करने के काम आता है। वो हजरात जो पढ़ाई करते हैं, जिनका काम बहुत ही ज़्यादा, जैसे कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका काम अकाउंट का होता है, जो कि अकाउंट मेंटेन करते हैं, और वो लोग जो दिन रात पढ़ाई करते हैं, लेकिन जब वो पढ़ाई करते हैं तो जो भी याद करते हैं भूल जाते हैं। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर आया हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है जो कंपनी है वेट एंड राइस ने ये बनाया है। इस कंपनी की ख़ास बात यह है कि ये 100% नेचुरल प्रोडक्ट तैयार करती है, आप देख सकते हैं। और जो जड़ी बूटियाँ होती हैं उनके इस्तेमाल से ये प्रोडक्ट तैयार किए जाते हैं, इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। प्यारे दोस्तों, हम बात कर लेते हैं कि जो जब हमारा जन्म होता है तो हमारा जो दिमाग होता है वो हमेशा काम करता है, उसको कोई भी आराम नहीं मिलता है। क्योंकि आप जब रात में सोते हैं तो आपका शरीर को आराम मिल जाता है, लेकिन आपका दिमाग काम करता रहता है। जैसे कि आप जब रात को सोते हैं तो आप जो भी सोचते हैं वो आपको सपने में दिखाई देता है, जिससे कि अगर आपका दिमाग को सही तरीके से आराम नहीं मिलता है या उसको जो विटामिन्स और जो चीज़ें चाहिए वो अगर नहीं मिलती है तो आपको तनाव हो सकता है। आप जो भी याद करते हैं आप उसे भूल जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे कि किसी का नंबर याद करते हैं या किसी का नाम याद करते हैं, उनको कुछ भी याद नहीं रहता है। क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दिमाग से थोड़े कमज़ोर होते हैं और जो अपने दिमाग को बढ़ाने के लिए तरह तरह की दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनको कोई फ़ायदा नहीं होता। प्यारे दोस्तों, हमारे पास एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है जो कि वेट एंड ड्राई कंपनी ने बनाया है और जिसका नाम आप देख सकते हैं नेचर श्योर माइंड शक्ति है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ग्रीन आइकन दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये प्योर नेचुरल प्रोडक्ट है और प्योर जड़ी बूटियों से तैयार किया गया है, जो कि हमारे दिमाग को तेज करने में और हमारे जो तनाव है उसको दूर करने के काम आता है। अगर आप दिमाग से कमज़ोर हैं, जो भी कुछ याद करते हैं भूल जाते हैं, तो प्यारे दोस्तों आप इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें, जो कि काफ़ी सस्ता है, ज़्यादा महंगा नहीं है। इसमें कंपनी ने आपको 60 टैबलेट दी हैं जिनका इस्तेमाल कर कर आप अपने दिमाग को बहुत ही ज़्यादा तेज कर सकते हैं। तो वो हजरात जिनको शिकायत रहती है कि जी हम कुछ भी याद करते हैं भूल जाते हैं, तो वो एक बार ज़रूर इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह कंपनी का दावा है, इसका 100% रिजल्ट्स है, उनकी जो भी तमाम दिक्कतें हैं वो दूर हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि ये प्रोडक्ट किन किन चीज़ों के इस्तेमाल से बनाया गया है। तो आप देख सकते हैं इसमें जो मिलाई गई है, शंख पुष्पी मिलाई गई है, ब्राह्मी मिलाई गई है, वच गोरखमुंडी और सरपौंक अश्वगंधा जटामांसी, इन जड़ी बूटियों का इस्तेमाल कर कर ये प्रोडक्ट तैयार किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं इसमें शंख पुष्पी, अश्वगंधा और जटामांसी जो कि बहुत ही ज़बरदस्त, और जो गोरखमुंडी है ये बहुत ही ज़बरदस्त जड़ी बूटियां हैं जिनके इस्तेमाल से ये प्रोडक्ट तैयार किया गया है। मेरे दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है आपको कैसे इस्तेमाल करना है। इसमें आपको 60 टैबलेट दी गई हैं जो आप देख सकते हैं, और आपको 2 टैबलेट सुबह और 2 टैबलेट आपको रात को सोते समय, यानी कि आपको नाश्ते के बाद और खाना खाने के बाद आपको इसका इस्तेमाल करना है। प्यारे दोस्तों, आप इसे नीम गर्म पानी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं और दूध के साथ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। प्यारे दोस्तों, अब हम मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसकी जो प्राइस है वो क्या है। इसके जो प्राइस हैं वो 894 रुपये, यानी कि 894 का ये आपको मिल जाता है। और अगर आप इसको अमेजन से परचेज कर सकते हैं, क्योंकि मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर अमेजन की साइट से इसे आप परचेज कर सकते हैं। वहाँ पर आपको इस पर डिस्काउंट मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको और भी सस्ता खरीद सकते हैं। फिर दोस्तों, अब हम दिखा देते हैं कि ये प्रोडक्ट कैसा है। इसमें आप देख सकते हैं ये इस तरीके से ये प्रोडक्ट है। तो ये साथ में आप देख सकते हैं इसमें आपको एक ये चीज़ दी गई है। इसमें इसके
तरीके लिखे हुए हैं, इसमें कौन कौन सी चीज़ें मिलाई गई हैं, ये सारी चीज़ें, और किन किन को ये फ़ायदा करता है। तो इसमें डोज की भी बात दी गई है, इसे आप केयरफुली पढ़ लें। जब आप इसको परचेज़ करके मंगाते हैं तो आप इसे केयरफुली पढ़ लें। और उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसकी पैकिंग क्या है। सबसे पहले आप इसकी पैकिंग देख सकते हैं, इसकी ये पैकिंग है। बहुत ही खूबसूरत प्रोडक्ट बनाया है जो कि प्योर आयुर्वेदिक है। और अब हम आपको दिखा देते हैं इसमें टेबलेट कैसी हैं। मेरे दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं, इसमें इस तरीके की ये टेबलेट दी गई हैं। आपको 2 टेबलेट लेनी है, जो कि आपको 2 टेबलेट सुबह लेनी है, 2 टेबलेट रात को सोते समय लेनी है, खाना खाने के बाद आपको इस्तेमाल करनी है। इंशाल्लाह वो हज़रात जो दिमाग से कमज़ोर हैं, जो भी याद करते हैं, ख़ास तौर पर जो पढ़ाई करने वाले जो लोग होते हैं, जो स्टूडेंट होते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। वो इसका इस्तेमाल करें, उनका दिमाग काफ़ी तेज़ हो जाएगा। जो भी याद करेंगे हमेशा उनके याद रहेगा, कभी नहीं भूल पाएंगे। क्योंकि कुछ लोग ऐसे ही होते हैं जो याद करते हैं, लेकिन जब पेपर आते हैं तो वो धीरे धीरे उसको भूल जाते हैं। तो इसका इस्तेमाल करके वो अपने दिमाग को बहुत ही ज़्यादा तेज़ कर सकते हैं। और जो भी आपको पूछना है आप कमेंट बॉक्स में जाकर मुझसे पूछ सकते हैं। और आपको अगर ये प्रोडक्ट ऑनलाइन ख़रीदना है तो आप अमेज़न की साइट से जाकर इसको ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर इसको ऑनलाइन परचेस करके अपने घर मंगवा सकते हैं। और जब आप इसको यूज़ करें तो अगर आपको कुछ पूछना है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले नए वीडियो, अगले नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।